अपनी पहली फिल्म से सफलता के झंडे गाड़ने वाली जाह्नवी कपूर आजकल अपनी फिटनेस और एक्टिंग पर काफी मेहनत कर रही है। बॉलीवुड में आते ही जाह्नवी कपूर को पता चल गया कि अगर उन्होंने बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में लंबे समय तक काम करना है तो अपनी फिटनेस पर खास ध्यान देना पड़ेगा। कुछ समय पहले जाह्नवी कपूर व्हाइट कलर की ड्रेस अपनी जिम के बाहर दिखाई दी थी। जाह्नवी कपूर ने व्हाइट कलर का टॉप और व्हाइट कलर की टाइट लेगिंग्स पहनी हुई थी। इस ड्रेस में जाह्नवी कपूर बेहद ही खूबसूरत और बोल्ड लग रही थी। जाह्नवी कपूर की फिटनेस और फिगर देखकर लोग उनके दीवाने हो गए। लंबे समय से जाह्नवी कपूर की यह तस्वीरें इंटरनेट पर काफी वायरल हो रही है। आपको बता दें कि जाह्नवी कपूर की पहली फिल्म धड़क 100 करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कर चुकी है। आज तक किसी भी नए कलाकार की फिल्म द्वारा किया गया यह सबसे बड़ा बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है। धड़क के बाद जाह्नवी कपूर अब करण जौहर की बड़ी फिल्म तख्त में नजर आएंगी। उनके साथ इस फिल्म में करीना कपूर, आलिया भट्ट, रणबीर कपूर जैसे बड़े सुपरस्टार भी होंगे। यह फिल्म साल 2020 में रिलीज होगी।